बोलते रहिए ना, देख सकते हैं आप, बोलिए ना, देख सकते हैं। पकड़ लीजिएगा तो 500 रुपया इनाम है। निकलेगा निकलेगा, थोड़ा हाथ बचा के। 30 सेकेंड का समय है आपके पास, 30 सेकेंड में पकड़ाना चाहिए। गेम स्टार्ट हो गया है, 30 सेकेंड में जो है 5 सेकेंड हो गया आपको। ये देखिए पकड़ लिए हैं भाई। थोड़ा ठीक से उसका टांग उखड़ जाएगा 500 आराम रुपया आप दीजिए इनको, 500 रुपया दीजिए। से। लीजिए भैया आप। ये देखिए 500 रुपया भैया दिए हैं। उसको क्या कीजिएगा, आज़ाद कीजिएगा। हाँ आजाद करना है ना, आजाद चलिए। करेंगे।